जब कभी हाथी का बच्चा पैदा होता है तो उसको ये पता ही नहीं होता कि आखिर उसका सूंड किस काम में आता है, जिसकी वजह से ये हमेशा गिरता रहता है। दरअसल अफ्रीकन हाथी के बच्चे जब पैदा होते हैं तब उसको अपने आगे लटकते सूंड से हमेशा कंफ्यूजन होता है, जिसके चलते ये कभी कभी इस सूंड से डरता है और अक्सर भागते भागते सूंड पैरों के नीचे आ जाने से ये हमेशा गिरता रहता है। इतना ही नहीं, अफ्रीकन बेबी एलिफेंट को ये पता ही नहीं होता कि सूंड से आखिर पानी कैसे पीते हैं, जिसकी वजह से ये मुंह से पानी पीता है। बाकी इस छोटे से एलिफेंट के लिए लाइक कर दो।